हेलो स्टूडेंट्स, आज हम हिंदी में कक्षा 5 में छोटी सी हमारी नदी वो कविता आज हम पढ़ेंगे। छोटी सी हमारी नदी। बच्चों, यह कविता केवल रीडिंग के लिए है। आइए कविता देखते हैं। छोटी सी हमारी नदी, टेढ़ी मेढ़ी धार, गर्मियों में घुटने पर भिगो कर जाते पार। पार जाते धो डंगर, बैलगाड़ी चालू, ऊंचे है किनारे इसके, पाट इसका ढालू। पेटे में झकाझक बालू, कीचड़ का न नाम, कांस फूले एक पार उजले जैसे घाम। दिन भर किचपिच करती मैना डार डार, रातों को हुआ कर उठते सियार। बच्चों, ढोर डंगर यानी जानवर, डार डार यानी कि दाल दाल। प्रस्तुत पंक्तियां छोटी सी हमारी नदी से ली गई है। इसके रचयिता है बच्चों श्री रीमेंद्रनाथ ठाकुर। इन पंक्तियों में कवि ने नदी का वर्णन किया है। कवि कहते हैं कि हमारी नदी छोटी है और इसकी धार कैसी है, टेढ़ी मेढ़ी है। गर्मी के दिनों में इसमें घुटने भर तक पानी होता है, अतः इसे पार करना सबके लिए आसान होता है, चाहे वो आदमी हो या जानवर या बैलगाड़ी। इस नदी के किनारे ऊंचे हैं और इसके पाट ढालू है, किंतु इसकी तली में बालू कीचड़ का नामो निशान नहीं है। कांस के फूल खिलने पर धूप जैसे सफेद दिखते हैं। इसकी डालियों पर मैना दिन भर किचपिच करती रहती है। रात के समय सियार हुआ करते हैं। वापस से रिपीट करती हूं। छोटी सी हमारी नदी, टेढ़ी मेढ़ी धार, गर्मियों में घुटने भर भिगो कर जाते पार। पार जाते धो डंगर, बैलगाड़ी चालू, ऊंचे हैं किनारे इसके, पाट इसका ढालू। पेटे में झकाझक बालू, कीचड़ का न नाम, कांस फूले एक बार उजले जैसे घाम। दिन भर किचपिच करती मैना डार डार, रातों को हुआ कर उठते सियार। कवि कहते हैं कि हमारी नदी छोटी है और इसकी धार टेढ़ी मेढ़ी है। गर्मी के दिनों में इसमें घुटने भर तक पानी होता है, अतः इसे पार करना सबके लिए आसान होता है, चाहे वो आदमी हो या जानवर या बैलगाड़ी। इस नदी के किनारे ऊंचे हैं और इसके पाट ढालू है, किंतु इसकी तली में बालू कीचड़ का नामो निशान नहीं है। कांस के फूल खिलने पर धूप जैसे सफेद दिखते हैं। इसकी डालियों पर मैना दिन भर किचपिच करती रहती है। रात के समय सियार हुआ करते हैं। अमराई दूजे के किनारे और ताड़वन, चाहो चाहो बामन टोला बसा है सघन। कच्चे बच्चे धार कछारों पर उछल नहा ले, गमचो पानी भर भर अंग अंग पर ढाले। कभी कभी वे सांझ सकारे निपटा कर नहाना, छोटी छोटी मछली मारे आंचल का कर छाना। बहुएं लोटे थाल मांजती रगड़ रगड़ कर रेती, कपड़े धोती घर के कामों के लिए चल देती। दूजे यानी कि दूसरा, छाहो यानी कि छाया में, सघन यानी घना, सकारे यानी सवेरे। नदी के बारे में वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि इसके दूसरे किनारे पर आम और ताड़ के पेड़ है। उन्हीं की छांव में ब्राह्मण टोला बसा है। उनके छोटे छोटे बच्चे किनारों पर उछल कर नहाते हैं। वे गमछों में पानी भर कर अपने शरीर पर उड़ेलते हैं। कभी कभी
जब वे नहाकर जल्दी निपट जाते हैं तो नदी में मछलियां पकड़ते हैं। उनके घर की औरतें नदी से बालू लेकर बर्तन मांजती हैं, फिर कपड़े धोती है और उसके बाद अन्य काम करने के लिए घर को चल देती है। वापस से दोबारा देख लेते हैं। अमराई दूजे किनारे और ताड़ वन, चाहो चाहो बामन टोला बसा है सघन। कच्चे बच्चे धार कछारों पर उछल नहा ले, गमचो गमचो पानी भर भर अंग अंग पर ढाले। कभी कभी वे सांझ शिकारे निपटा कर नहाना, छोटी छोटी मछली मारे आंचल का कर छाना। बहुए लोटे थाल मांजती रगड़ रगड़ कर रेती, कपड़े धोती घर के कामों के लिए चल देती। नदी के बारे में वर्णन करते हुए कवि कहते हैं कि इसके दूसरे किनारे पर आम और ताड़ के पेड़ हैं। उन्हीं की छांव में ब्राह्मण टोला बसा है। उनके छोटे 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 बच्चे किनारों पर क्या करते हैं, उछल उछल कर नहाते हैं। वे गमछों में पानी भर भर कर अपने शरीर पर उड़ेलते हैं। कभी कभी जब वे नहाकर जल्दी निपट जाते हैं तो नदी में क्या करते हैं, मछलियां पकड़ते हैं। घर की औरतें घर की औरतें रगड़ रगड़ कर बर्तन मांजती है, फिर कपड़े धोती है और उसके बाद अन्य काम करने के लिए घर को चल देती है। जैसे ही आषाढ़ बरसता भर नदियां उतराती, मतवाली सी छूटी चलती तेज धार दन्नाती। वेग और कलकल के मारे उठता है कोलाहल, गंदले जल में घिरनी भंवरी भंवराती है चंचल। दोनों पारों के वन वन में मच जाता है रोला, वर्षा के उत्सव में सारा जग उठता है टोला। दन्नाती यानी तेजी से, कोलाहल यानी शोर, जग यानी कि संसार। तो बच्चों, कवि कहते हैं कि आषाढ़ के महीने में जब खूब वर्षा होती है, यानी जब खूब बारिश होती है, तब यह नदी पानी से भर जाती है। तब इसकी धार काफी तेज हो जाती है। इसकी तेज चाल से इतनी कलकल की आवाज आती है कि चारों ओर शोर मच जाता है। इसका पानी गंदा हो जाता है। पानी की घिरनी भंवरी की तरह चलती है। नदी के दोनों तरफ के वनों में खूब कोलाहल मचा रहता है। वर्षा के दौरान उत्सव जैसा माहौल हो जाता है। सारा संसार जाग उठता है उत्सव मनाने के लिए। जैसे ही आषाढ़ बरसता भर नदियां उतराती, मतवाली सी छूटी चलती तेज धार दन्नाती। वेग और कलकल के मारे उठता है कोलाहल, गंदले जल में घिरनी भंवरी भंवराती है चंचल। दोनों पारों के वन वन में मच जाता है रोला, वर्षा के उत्सव में सारा जग उठता है टोला। कवि कहते हैं कि आषाढ़ के महीने में जब खूब बारिश होती है तब यह नदी पानी से भर जाती है। इसकी धार काफी तेज हो जाती है। इसकी तेज चाल से इतनी कलकल की आवाज आती है कि चारों तरफ शोर मच जाता है। इसका पानी गंदा हो जाता है और पानी की जो घिरनी है वो भंवरी की तरह चलती है। नदी के दोनों तरफ के वनों में खूब कोलाहल मचा रहता है। वर्षा के दौरान उत्सव जैसा माहौल हो जाता है। सारा संसार जाग उठता है उत्सव मनाने के लिए।
तो बस बच्चों आज के लिए इतना ही। थैंक यू।